अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। ये जी आज एक बात, रूम जो लीक हो चुका था और इसकी हमने सीवरेज लाइन की है। पीपीआरसी ठीक है और देख सकते हैं हम इसके एंड कैप कर रहे हैं। अब नीचे वाटरप्रूफ कोटिंग की हुई है, एंड कैप हो गया है। वाई टी और 45 डिग्री का इस्तेमाल किया सबसे ज़्यादा। कमोड की लाइन है, एल्बो लगा है, बाकी सब मल्टी ट्रैप लगे हैं। और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर कर दिया करें और कमेंट में बता दिया करें अगर कोई मिस्टेक हो तो नेक्स्ट वीडियो में उसको हम कवर करें। प्लम्बर भाइयों से गुजारिश है। बाकी कैसी लगी हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। पॉपुलर बी क्लास पाइप लगाया हमने।